तो गाइस आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं गाइस टाइपिंग मास्टर गाइस। आज मेरे साथ है रखिए मन 1 2 3। आप समझिए तो फास्ट क्या टाइपिंग सिखाता है। हाथ बैठ गया है मस्त टाइप रहता है। इसमें इतना कंफर्ट है ना, कर ही नहीं पा रहा टाइप, पूरा कंफर्ट लगा था करने में से। मेरा यहाँ बढ़िया टीचर नहीं होता है या स्कूल नहीं पढ़ता है, देखना तुम 30 ले आएंगे वही डेली है। मैं तो 32 देखो कितना आता है। फिर घर में बोले ऐसा घर घुस के तू तो आ रहा है। नहीं इतना दिखा समझ गया। नहीं भी हमको यहाँ नहीं होता है। तो कीबोर्ड बहुत अच्छा है, ऐसे होता नहीं। कीबोर्ड बहुत अच्छा है इस तरह। कीबोर्ड अच्छा है तो होना चाहिए, तो बोलते हैं कीबोर्ड अच्छा है। नहीं ये बहुत कंफर्ट है, इसको बैठाते ना सीधे। आज जरा खुशू खुशू करने का अच्छा काम नहीं करते। लेकिन गवर्नमेंट जॉब में वही कीबोर्ड देगा। इतना मस्त कीबोर्ड ही देगा ना। ये बहुत मस्त ट्यूशन में है वही देगा। अच्छा ऐसे कोऑपरेटिव नहीं देगा। यही तो ट्रीटमेंट दिन भर करते हैं। बढ़ा था कीबोर्ड सर, टाइपिंग करने में मज़ा आ गया दिमाग खरा। हमारे ठीक से कर नहीं पा रहे थे। देखो आज अपना घटिया कीबोर्ड टाइप करने में अच्छा होता ही नहीं है। चलो गाइस मैं आपको दिखा दूँ दोस्तों, ये कीबोर्ड है हमारा सेक्सी सा कीबोर्ड, और ये स्टूडियो है हमारा लैकी टॉपिक्स। आप ये देख सकते हैं। एसी लगवा हुआ है क्या तुम? कलर करवा ना, मेरा घर तुम देखेगा चकचकाएंगे हम। तुम आँख लगा देंगे सारा। कह के यहाँ आने वाला मेरा रिश्ता है। किसका किस्मत फूटा होगा। रामू आएगा, कलर काम लग जाएगा पूरा, नीचे एकदम हिला देंगे। नीचे टाइल्स लगवाए थे ना? सिर्फ कलर नहीं करवाया, समोसन सब करवा देंगे। लाइट लगा देंगे, वायरिंग डाल देंगे 5 मिनट का वीडियो, टाइपिंग मास्टर का वीडियो सारा। अब अंत लगता है 5 मिनट लेट से होता है ना, पहले 5 मिनट तक बहुत जल्दी हो जाए, वही बीत जा रहा है। अब देख के करते हैं। ये कौन दिया पेपर लग लिया मत? हाँ वो कौन दिया पेपर लग लिया मत? खर्चा करती है लेकिन छोटी पढ़ी लिखी है। मेरा बहुत गलती हो रहा था ना ऐसा। अबे इसमें छूते हैं दबा जाता है। कीबोर्ड बहुत अच्छा है ना भाई, इसीलिए हम चाहते हैं ऐप दबना दबा रहा है ऐसे बार बार। अरे ये तो नहीं काम करना है भाई। देखो चाहता नहीं, गलती होता नहीं, इसीलिए सीख गया। लेकिन तुम सीख गया। लेकिन पहले दिन हम लोग का पारा था। एक लाइन ऐसे आया मन रे, अगर अंता पूरा होल अंता आगे 30 बहुत जनता भाई। पूरा कीबोर्ड में अगर 30 होता है ना तो बहुत हम लोग के। देखिए 30 होगा प्रैक्टिस में परफेक्ट। अंत एक लोग कैसा है ना, तो 700-800 स्पीड है भाई लोग का। 700-800 ये देखे थे 100 का स्पीड है। 100-200 तक देखे। 700-800 मतलब क्या? तुम बोला रहा को पैराग्राफ लिखा गया, ऐसे थोड़ा होता है। बोलने से पहले पैराग्राफ लिखा गया। 700 स्पीड कोई पूछता है? ऐसे नाच रहा हूँ, ऐसे नाच रहा हूँ। टेप राइडर वाला 700 नहीं कर पाएगा। प्रैक्टिस होता रहा ना। टेप राइडर का कोर्स होता था तुम काम में, मैं रूम पार्टनर जाता था। कल निर्मल पाठक की घर वापसी देखे ना, उसमें किताब लिख रहा था। वो मन लगा कि हम भी तो अपना किताब लिखेंगे। बनिया नहीं दिक्कत है सारा, 2 पैसा आता है 4 लोग को सुनाता है। अच्छा किताब लिखने में क्या करना पड़ेगा? पहले शब्दों की जानकारी में इम्पोर्टेंट है तुमको। अबे वो की फिल्म है, रियल लाइफ है। तुम क्या लिखेगा आप अपना लाइफ में? हम अपना किताब लिखेंगे, कुछ में प्रकाशित करेंगे। खुद का अगर तुमको राइटर बनना है तुमको पहले खुद का ऐसे करना है। पहले हमको राइटर का पढ़ाई नहीं करना ब्रो। शब्दों का ज्ञान चाहिए, ज्ञान शब्दों का।
तुम्हारा 33 था नहीं 32 32 आराम से लिखोगा, आराम से लिखोगा। बाप देखो ना भाई, बापे रहता है मुझे कितना मैं बेटा accuracy लिखता। कितना नहीं कितना बेटा रहे ना, बापे Accuracy पैंट पहनाना में सिखा accuracy रहा में है। लिखता। बापे पैंट पहनाना सिखा 80 में से 89 के आसपास था। ठीक है।